हाय दोस्तों, आज फिर एक नया प्रॉब्लम आ गया हम लोग का। आवाज़ देखिए, थोड़ा ध्यान से देखिए। यहाँ पे हम लोग अच्छा से ट्यूब घुसा दे, ठीक है ना। पहले हम लोग सोचे यहीं से हिलता है, फिर बाद में जब अच्छा से देखते देखे कि नाट लूज हो गया। चलो ये सब जैसे गाड़ी गियर लगा छोड़ते ना, खट खट आवाज़ आता था। तो हम लोग फटाफट से खुलते इसको, और क्या प्रॉब्लम है हम लोग दिखाते, ठीक है ना। तो दोस्तों, हाईवे में गाड़ी बहुत चल रहा है, इसलिए थोड़ा सा साउंड में प्रॉब्लम होगा। तो दोस्तों देखिए, यही देखिए लूज है, ठीक है ना। ये भी देखिए, यही देखिए, यही इसका प्रॉब्लम है। इसको हम लोग को फुल टाइट करना पड़ेगा। ये 14 नंबर नाट को फुल टाइट करना पड़ेगा, तब जाके प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो दोस्तों, चैनल पे अगर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। का इस चैनल में बहुत सारा वीडियो मिल जाएगा, बहुत सारा A to Z, पंचर, वॉशिंग, इंजन के बारे में, बॉडी का बारे में, हम लोग का दिन में कौन सा काम होता है, कस्टमर के साथ क्या कैसा बात होता है, हर चीज़ हम शेयर करते हैं। तो चैनल पे अगर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, और दोस्तों बात जरूर शेयर कीजिएगा। कौन सा पार्ट्स का दाम कितना हम लोग का मजदूरी, हम हर एक चीज़ शेयर करते हैं। तो दोस्तों, ये जो प्रॉब्लम है एकदम 90% सॉल्व हो जाएगा अभी, ठीक है ना। तो दोस्तों, ऐसा प्रॉब्लम आया था डिस्को बार में, ठीक है ना। करीब 1 साल पहले भीड़ बहुत था, इसलिए हम लोग वीडियो नहीं बना पाए, और इसमें करीब 10 मिनट टाइम लग गया पकड़ने में। क्या प्रॉब्लम हो सकता है, और एकदम 90% सॉल्व।